तो दोस्तों आज हम बात करेंगे हिजविन सिरप के बारे में। तो दोस्त चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और हाँ दोस्तों बेल बटन जरूर पुश करें ताकि मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो दोस्तों आइए स्टार्ट करते हैं हिजविन सिरप के बारे में। तो दोस्तों हिजविन सिरप एक कफ सिरप है दोस्तों। जैसे कि आपको खांसी होती है, चूँकि खांसी होती है तो इसके लिए बहुत ही ज़्यादा यूजफुल है ये खांसी। पीना कैसे है, अगर दोस्तों अडल्ट है तो आप देख रहे हो दोस्तों, आपको दोस्तों 7.5 ml दिन में 3 बार पीना है। सुबह, शाम, दोपहर, खाना खाने के बाद सादे पानी से इसको यूज करना है